जानवरों के ये कारनामे देखने के बाद तुम भी पानी पानी हो जाओगे। नंबर 1, ये देखो। देखो ये बंदर इस महिला से कुछ खाने के लिए मांगता है। महिला अपने पर्स से एक केला निकालती है और इस बंदर को थमा देती है और बंदर को केला मिलते ही वो कितनी खुशी से नाचने लगता है और इसके साथ ये महिला भी नाचने लग जाती है। नंबर 2, ये देखो ये कछुआ पानी से निकलता और रास्ता भटक जाता है और फिर तभी ये ग्रिप दौड़कर आता है और कछुए को अपने जबड़े में दबाकर उसे वापस पानी में ले जाता है। नंबर 3, ये देखो ये डॉग कहीं से बॉल उठाकर ले आता है। देखो बार बार इस बॉल को ये पानी में गिराने की कोशिश करता है लेकिन तभी इसको जबड़े से पकड़ लेता है। चलो इस डॉग की समझदारी के लिए एक लाइक कर देते हैं।